चलो दोस्तों, हम अभी देखते हैं ये वेल्डिंग करने का ट्रिक कैसा है और इसको हम वेल्डिंग करने के लिए क्या ट्रिक किया है। दोस्तों देख लेना। अभी ये माप लेके जिस तरह से वेल्डिंग किया जाएगा ये देख लेना आप। इस तरह से आप भी वेल्डिंग कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया पूरा माप लेके ये वेल्डिंग कर रहा है दोस्तों। और ये अभी अच्छे से वेल्डिंग करने के बाद देख लेना आगे किस तरह से इसका मजबूती होता है। अभी इसको घास के फिर से हम लोग वेल्डिंग करेंगे। ये देखो माप ले लिया है दोस्तों।